सभापति महोदय मेरा ये कहना है, सभापति महोदय मेरा ये कहना है, संकल्प पत्र लेकर आया हूँ जो कि जम्मू कश्मीर विषय पर है। सभापति महोदय, जम्मू कश्मीर के लिए जो कुछ भी चर्चा करनी हो विपक्ष के नेता को और समूह के नेता को और सत्ताधारी पार्टी के लोगों से आप सब पर मैं तैयार हूँ, सब चीजों का मैं जवाब देने के लिए भी तैयार हूँ और डिटेल आप मुतमईन न हो मैं जवाब देने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं जो नो डिस्प्ले ऑफ बैनर प्लीज। गुलाम नबी जी सुनिए, बोथ ऑफ यूर इंपॉर्टेंट मेंबर्स, यू कैन प्रोटेस्ट सर, नॉट द वे। माननीय गृहमंत्री जी, आप होम मिनिस्टर, गुलाम नबी जी मुझे सुनिए, दिस विल गो ऑन रिकॉर्ड एक्सेप्ट होम मिनिस्टर, ही इज सेइंग यू नीड टू आंसर, व्हाट इज योर प्रॉब्लम, प्लीज प्लीज प्लीज। अरे भाई, नो, आई हैव ऑलरेडी गिवन माय रूलिंग ऑन दिस, व्हाट इज द पॉइंट ऑफ ऑर्डर, व्हाट इज द रूल, प्लीज, नॉट एवरीडे इज नॉट हैपनिंग, प्लीज, यू कांट स्पीक विदाउट माई परमिशन। श्री मधुसूदन मिस्त्री जी, आप वरिष्ठ है, कृपया बैठ जाइए, आप बैठ जाइए, प्रिया जी बैठ जाइए, व्हाट इज द रूल सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर, एवरीथिंग विल कम फॉर डिस्कशन, एवरीथिंग विल कम फॉर डिस्कशन, बट व्हाट कैन आई डू, यू आर ऑल फ्रेंड्स सर। My point of order is on Rule 69. Sir, Rule 69 allows the chairman to use his discretionary power to introduce a bill on the same day without circulating it, without members reading it. It allows you the power, sir. It allows you the power. I have no quibble on that. Sir, my simple point is, sir, but the rest of the 69, 1, 2, 3, 4, and the first four lines, sir, on that I appeal to you, sir, to please, when these bills are circulated, please allow us the time to read these bills, to understand these bills. For example, this is a good bill. Right. But when we are not given the time, sir, I appeal to you, you have the power to circumvent all. But we feel deprived, sir. I got your point. I respond. Thank you, sir. I got your point. There is a reason. I do admit that members need time to read it. So even after the minister introduced the bill, the members will be given an opportunity to give amendments up to 12:30 today. Any member on any bill, they can give amendments. Then there will be also time available to you even to study also before you speak. That arrangement has been made, and I'm saying it officially, it will go on record. Members can, once the bill is introduced, members can move amendments and also start offering their mind. Because we have only 2 days left. So we have to understand the importance. Aapka reader ne bola, Doraji, aap kyo yaar? He is capable. I heard him and also have taken it positively. So it's not only that bill. There are two bills and one resolution also. Once they come before you, then you start reacting on that. लेकिन 267 को हमने नोटिस दी है, उसका भी जवाब होगा में, उसको 1-1.5 घंटे में डिस्पोज माननीय करें, मुझे पांच मिनट सुनिए और हम बिल ले लेंगे। गुलाम नबी साहब, मुझे पांच मिनट रूलिंग देने के बाद फिर चर्चा नहीं होगा, मुझे पांच मिनट सुनिए प्लीज। यू आर द लीडर ऑफ द अपोजिशन, यू आर वेल अवेयर ऑफ द रूल्स, यू रेज्ड अ रेलेवेंट पॉइंट, इट्स इंपॉर्टेंट, कंट्री इज ऑल्सो taking note of the same, what is happening and all, it is the duty of the government to explain to the house. The Home Minister told me that he is going to explain it, and he says now itself he is going to explain it. Let us first hear him and let the bill also be moved, and then we discuss. Please, bhai jai, you know, aap bhai jai, please, kupaya, aap bhai jai, Sri Amit Shah, honorable Home Minister. Nothing else will go on record other than Home Minister. Other than Home Minister, nothing else will not go on. Sabhapati Mahoday, Shivaji, please, bhai jai. मैं आज जो रिवाइज अपना बिजनेस का लिस्ट है उसके अंदर आपने मुझे व्यवस्था दी है कि मैं दो संकल्प और एक बिल, जो प्रिंटेड बिल रिवाइज रूल बिजनेस के अलावे मैं प्रस्तुत करूं। मैं चारों चीजें एक साथ प्रस्तुत करूंगा, इस पर डिटेल से चर्चा करेंगे और उसके बाद में मैं जवाब भी दूंगा, और चारों पर एक के बाद एक कर डिवीजन करना है तो डिवीजन, मगर मुझे भरोसा है कि चारों चीजें पर एक सहमति हो जाएगी तो हम इस पर चर्चा कर वोटिंग करेंगे।
माननीय गुलाम नबी आजाद जी ने जो कहा कि कश्मीर की आज की जो स्थिति है उस पर चर्चा करनी चाहिए, मैं उनसे एक ही निवेदन करना चाहता हूं कि चारों दो संकल्प और दो बिल जो लेकर आए हैं वो कश्मीर इश्यू पर ही है, उस पर आप अपना विचार रख सकते हैं। इस वक्त कश्मीर की आज की स्थिति पर भी रखिए, उस पर भी मैं जवाब दूंगा। अब मैं एक के बाद एक संकल्प और बिल महोदय मैं संकल्प महोदय महोदय मैं संकल्प प्रस्तुत करता हूं कि ये सदन अनुच्छेद 373 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा जारी की जाने वाली निम्नलिखित अधिसूचनाओं की सिफारिश करता है। संविधान के अनुच्छेद 373 के अंतर्गत भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 के खंड 1 के साथ पठित अनुच्छेद 370 के खंड 3 द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रपति संसद की सिफारिश पर यह घोषणा करते हैं कि यह दिनांक जिस दिन भारत के राष्ट्रपति द्वारा इस घोषणा पर हस्ताक्षर किए जाएंगे और इसे सरकारी गैजेट में प्रकाशित किया जाएगा, उस दिन से अनुच्छेद 370 के सभी खंड लागू नहीं होंगे सिवाय खंड 1 के नामक तदनुसार पढ़ा जाएगा। संविधान के समय समय पर संशोधित बिना किसी संशोधन और जम्मू और कश्मीर राज्यों पर लागू होंगे, इस बात के सिवा अनुच्छेद 152 अथवा अनुच्छेद 301 में निहित किसी अपवाद अथवा इस संविधान के किसी अन्य अनुच्छेद अथवा जम्मू और कश्मीर संविधान के किसी अन्य उपबंध अथवा कोई कानूनी दस्तावेज निर्णय अध्यादेश उपनियम नियम विनियम अधिसूचना नीति रिवाज अथवा भारत के भूभाग में कानून के प्रवर्तन अथवा कोई अन्य लिखित संधि अथवा समझौते जैसे अनुच्छेद 363 के अंतर्गत परिकल्पित हो अन्यथा न हो। माननीय सभापति महोदय मैं संकल्प प्रस्तुत करता हूं कि यह सभा भारत के राष्ट्रपति की दिनांक 19 दिसंबर 2019 की उद्घोषणा के अनुरूप जम्मू और कश्मीर की राज्य की विधायी शक्तियां इस सदन में नियुक्त होने एवं राष्ट्रपति द्वारा भारत के संविधान अनुच्छेद 3 के प्रावधान के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को सदन के सम्मुख विचार के लिए संबोधित करने पर यह सदन जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को स्वीकार करे और इसको व्यक्त करे। महोदय मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को पुनर्स्थापित करने की अनुमति दी जाए। महोदय मैं प्रस्ताव करता हूं कि जम्मू और कश्मीर आरक्षण अधिनियम 2004 और संशोधन करने वाले विधेयक को पुनर्स्थापित करने की परमिशन दी जाए। Thank you.
are discussing over a reservation bill. Try to understand. ये पद्धति नहीं है।